निकलने से पहले घर की चाबी बोलो, गाड़ी की चाबी गुम होगी। ये पता नहीं ते बचपन का क्रश था कंचन का, उसकी फोटो साथ ले भैन मूवी चो गई सी या मुकलावा मूवी की थी, ते थोड़ा रिएक्शन की सी जो मूवी इंडस्ट्री च आई सी। ਹੁਣ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਓ ਜਿਹੜਾ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਕੀ ਕਰਤਾ? ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਓ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਉਦੋਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਆਇਆ ਐਕਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਰਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦਾ ਰਹਾ ਹੈ। ਕਿਵੇਂ ਉਹਨੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ, ਜਿਵੇਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਸੀ। ਉਹੀ ਕਰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਵੀ ਜੇ ਮੈਂ ਡੈਡੀ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਐਂ ਕਰਕੇ ਕਰ, ਐਂ ਕਰਕੇ ਕਰ, ਫੁੱਫੜ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ ਰਤਨਾ ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਫਿਰ ਹੈ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਐਕਸ਼ਨ ਸਾਜ ਆ ਇਹ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਰਾਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾ, ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈਗੇ, ਉਧਰ ਨੂੰ ਚਲੇ ਜਾ, ਐਕਸ਼ਨ ਸਾਜ ਆ ਗਈ ਥੱਲੇ ਉੱਪਰ ਕਰਕੇ ਟੱਪ ਉਹ ਕਰ, ਫਿਰ ਉੱਪਰ ਭੱਜ ਕੇ ਜਾ, ਭੱਜ ਕੇ ਉੱਤਰ ਥੱਲੇ, ਭੱਜ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਲੈਫਟ ਮੁੜੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ, ਬਹੁਤ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਚੜਦਾ, ਭੱਜ ਕੇ ਚੜ। ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਐ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਜੋ ਫੇਰ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਪੈ ਜਾ ਕਰ, ਹੁਣ ਐ ਜਬੀ ਪੈਂਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਨੋਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਹਾਂ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਪੈ ਜਾ ਕਰ। ਹੋਰ ਆਲੂ ਦੇ ਪਰਾਂਠੇ ਨਹੀਂ ਖਵਾਏ ਮਦਰ? ਉਹਦੇ ਉਹ ਹੀ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਹਫਤੇ ਚ ਹਫਤਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਮੰਮੀ ਬਣਾ ਰਹੀ ਆ ਪੁਦੀਨੇ ਦੀ ਚਟਨੀ, ਰੋਜ਼ ਹੀ ਬਣਦੀ ਆ। ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਬਣਦੀ ਆ? ਚਲੋ ਬਣਾ ਕੇ ਖਵਾ ਦੀਏ ਬਾਈ, ਰੋਜ਼ ਹੀ ਰੋਜ਼ ਤਾਜ਼ੀ ਤਾਜ਼ੀ। ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਖਾਂਦੇ, ਮਿੱਠਾ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ, ਫਿਰ ਫੁੱਫੜ ਨੂੰ ਉਹ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ। ਉਮਰੇ ਮਿੱਠੇ ਵਧੀਆ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਟੀਵੀ ਦੇ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਕੌਣ ਆ ਰਿਹਾ, ਮੰਮੀ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੈ ਮੁਕਲਾਵਾ। ਮੁਕਲਾਵਾ ਇਸੀ ਫਿਲਮ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਯਾਦ ਆਇਆ। ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਨਾ ਕਮੈਂਟ, ਕਾਫੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਕਮੈਂਟ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਭੈਣ ਮੂਵੀ 'ਚ ਗਈ ਸੀਗੀ ਜਾਂ ਮੁਕਲਾਵਾ ਮੂਵੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕੀ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਮੂਵੀ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਆਈ ਸੀਗੀ ਉਹ? ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਭੇਜਦਾ, ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਜਾਣ ਲੱਗ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵਧੀਆ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਸਾਰਾ ਵਧੀਆ ਸਪੋਰਟ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ, ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ? ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਉਹ ਕਰਕੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਬੱਚੇ ਆਪਦਾ ਉਹ ਕਰਦੇ ਸਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਵਧੀਆ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਵਧੀਆ ਸਪੋਰਟ ਹੁੰਦੀ ਆ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ, ਵਧੀਆ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ 'ਤੇ ਪੂਰਾ, ਵਧੀਆ ਕਰਦੇ ਬੱਚੇ। ਆਦਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਵੀ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ, ਵੀ ਕੋਈ ਇੱਕ ਮਾੜੀ ਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਬਸ ਸਾਰਾ ਡੱਬੇ ਡੁੱਬੀ ਫਟਾਫਟ ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ ਹੀ ਮੰਗਾ ਲੈਣਾ, ਕਰੇਲੇ ਵਾਲੇ ਬਿਸਕਟ ਦਾ ਪੂਰਾ ਡੱਬਾ ਹੀ ਮੰਗਾ ਲਿਆ। ਔਰ ਕਿ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਿਹੜਾ ਦੇਊਗਾ? ਦੇਊਗਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਖਤਮ ਵੀ ਕਰ ਲਉਂਗੇ ਇਹਨੂੰ। ਔਰ ਕਿ ਹਫਤੇ ਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਪਿਆਰ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ ਖਤਮ, ਹਫਤੇ ਦਾ ਰਹੇ ਬਸ। ਹਜੇ ਚਲੋ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਹਜੇ ਜੋਸ਼ ਆ, ਹਜੇ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਲੱਭ ਜਾਣੀ ਫਿਰ ਉਹ ਮੰਗਾ ਲੈਣੀ, ਫਿਰ ਇਹ ਸਰਦਾਨੀਆਂ। ਆਹੋ बोलो अपने बहन के बारे में क्या चुगली कर रहे थे, डॉली को भी पता चले, डॉली देखेगी ब्लॉग? नहीं, मम्मी ने अपने बोला कि आपने क्या बोला अभी, खाना भी हाँ। वो अच्छा बनाती है, बहुत ज्यादा बनाती है ना, फिर सबने भी बोला, सोनी ने बोला सी ना, सोनी का नहीं डॉली बहुत अच्छा खाना बनाती है, सबसे ज्यादा वो बनाती है। नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, वो सबसे ज्यादा होगा। नहीं मैंने बनाया था मुंबई में जब वो पहली बार आया था सारा खाना, इसने राजवीर ने नाम ले रखा है डॉली का, मैं तो कुछ बनाती नहीं हूँ। शिष्य गुरु से आगे निकल गया फिर तो, पराठे बना लेती है वो अच्छे, मेरे पराठे नहीं आते ना मुझे ज्यादा बनाने, वो पराठे बना लेती है, प्याज के सारी तरह के पराठे बना लेती है टेस्टी टेस्टी से, आलू। सो अभी निकलने से पहले की कूलेंट कूलेंट चेक कर लेना है गड्डी का, पता दोनों ने नहीं कैसे चेक कर दिया, बट अंदाजे नाल देखते हैं। ये तो किधर गया हूँ, पढ़ा कूलेंट
ਬਿਲਕੁਲ ਲੋ ਮੈਂ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਥੱਲੇ ਲੋ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਾਂ ਫੁੱਲ ਸਹੀ ਟਾਈਮ ਤੇ ਦੇਖ ਹੀ ਲਿਆ ਅੱਛਾ ਮੁਗਲੈਲ ਵਰਗਾ ਸਟੈਂਡ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਤੋੜ ਗਿਆ ਵਾਟਸ ਅਪ ਗਾਇਸ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਟੂ ਆਰ ਨਿਊ ਵਲੌਗ ਸੋ ਅਭੀ ਹੈ 13 ਤਾਰੀਖ ਔਰ ਹਮ ਲੋਕ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵਾਪਸ ਜ਼ੀਰਕਪੁਰ ਆਲਮੋਸਟ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਰੁਕ ਗਏ ਥੇ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵਹੀ काम थोड़ा सा इस बार थोड़ा सा है ज़्यादा तो इसलिए जल्दी निकल रहे हैं अदरवाइज़ मम्मी की शिकायत थी थोड़ा और टाइम रुक जाते लेकिन अगली बार आएंगे तो हफ्ता 10 दिन रुक के जाएंगे सो अभी तैयारी हो चुकी है ऑलमोस्ट बच चुके हैं 12:30 एक ही बजेंगे मुझे लगता है निकलते निकलते बैग्स वगैरह पैक हो चुके हैं और बारी शुरू हो जानी है सो पैकिंग हो गई है एक सूट का जेरा वो पड़े हैं 2 बैग ये हाथ में है हीरो की फोटो देख रही थी ये पता नहीं बचपन का क्रश था कंचन का उसकी फोटो साथ लेके बचपन का क्रश कौन था कंचन ये तो उम्मो अच्छा ये जब एक बट अभी टाइम हो रखा है 1:15 पौने तक निकल दी मम्मी आज 10 दो पहले 1:15 तक क्यों नहीं निकल दे नहीं निकल दे क्यों कोस्ता रीजन होएगा मैं तो सुनया होया भी पौने नहीं की तो सुनया मेरा तो 2-3 बारी होया की तो सुनया मम्मी मैं सुनया नहीं मेरे नाल खुद होया अच्छा पौने पे क्यों नहीं निकलते तो कमेंट में जरूर बताना मैंने बहुत मतलब बचपन से सुनते आ रहे हैं पौने ते निकल नहीं कदे जितना मर्जी जरूरी काम हो पौने ते नहीं निकलना सो मम्मी आप दस रही है कहानी एक बार मम्मी ना कि पौने ते निकली सी ते एक्सीडेंट हो गया सीगा वो पौने ते निकल दे सीगा थोड़े नाल हैवी ड्राइवर सीगा कोई हैवी ड्राइवर नहीं हैवी राइडर उस टाइम ते तो स्कूटर सी हैं चेतक स्कूटर स्कूटर बचपन से बहुत बार नहीं सुनो तो बचपन में बहुत बार हुआ ये बचपन से बहुत बार हुआ डैडी ने तो एक बार दो बार तो एक बार तो मेरे सामने छटता सीगा मासी के घर से आ रहे थे मैं आगे खड़ा था वो सड़क बनी थी पत्थर दड़ी पजाई जा रहा मम्मी उड़ के हो गई डैडी को पता नहीं चलाई जा रहा है मैं क्या मम्मी डिग भी मम्मी डिग भी चलो मम्मी हूं बज गए पौना निकल गया चलो सानू ड्रॉप कर दो मिल लो धुप बहुत डिगी रखो नहीं डिगी च समान रखो सबसे पहले तो सूट केस ही जाएगा हैं चार ऑब्वियसली अचार किमे पल सकदे ਅਸੀਂ अचार शुक्र है याद आ गया मुझे हां हां जी भारी है फोन भारी है गाड़ी तक खुल जाके रखे हैं निकलने से पहले घर की चाबी बोलो गाड़ी की चाबी गुम होगी हैं देखो यार किधर है इधर देखो आओ मैं कब नहीं हाथ में तो कहां होगी देखता हूं अभी ये देखो हमारी चाबी कहां मिली हमको यहां पे गिरी पड़ी है चलो हाँ नहीं नहीं इधर अपने घर में रख बढ़िया फिर से मैं दूंगा फिर उधरू जो भी जाना कोई है जो निकालना स्टेप देगा ठीक है मतलब करके धक्का नहीं अपने जाके सो सवा एक हो गए निकलते निकलते फटाफट चलते बहुत धूप है आज बहुत ज़्यादा सारी धूप निकल लगता है आज ये गर्मी इतनी ज़्यादा हो रखी है जमा ही मौसम ने साथ नहीं दिया आज नहीं चले चले की करना वो खड़े दे रहे चले ये रख दो चलो चल गाड़ी आ डिग्गी च रख देने पीछे ये अच्छा रहा ये स्मेल हो जाए ना एसी ना पूरे लगता है 4:30 बज जाएंगे पहुंचते धूप भी बहुत ज्यादा है तुमने मेरा ब्रेड पकौड़ा है समोसे भी हैं और अभी हमने रास्ते में कर रहे हैं समोसा और ब्रेड पकौड़े का स्नैक्स हाँ इसलिए बिछाया पखोवाल दे फेमस ब्रेड समोसे हाँ यस फेमस है यस गर्मा गर्म चल रहा था ना हाँ
ट्रक देखो कितना ओवरलोड है, और ये एक छोटी सी पुलिया है यहाँ पे। ये तो वही ब्रिज है ना यार, हाँ। जो छोटा सा है, पहले तो इस ट्रक को जाने दो राजवीर क्रॉस करने दो, फिर तुम निकलना। इतने छोटे से ब्रिज से यार कैसे निकल सकता है ये? छोटा सा है, लग रहा है नहर नून में निकल। देखो कितना ओवरलोड है, और ऐसे वन वे है ब्रिज बस एक ही। पहले इसको जाने ही कितना कमजोर सा लगता है, इसके नीचे नहर है यार। राजवीर ये ब्रिज थोड़ा मजबूत करना चाहिए, यही है ना मेन कहते हैं एंट्री करने का, यहाँ से एग्जिट करने वाला मतलब रास्ते से जो जाते हैं। एक ब्रिज गया वो छोटा है, घेरा छोटा ब्रिज बट ये चलती फिरती नहर है। आगे देखो कैसे टेढ़ा हो रहा है, नहर बड़ी सुंदर है यार। यहाँ पे ये बंद रहा है कुछ ब्रिज बने आ गया। हाँ शुक्र है बनेगा। फाइनली जीरकपुर पहुंचते मौसम थोड़ा अच्छा हुआ, ऐसा लग रहा है शायद बारिश वगैरह है ना, बट बादल तो है नहीं इधर, ऊपर बहुत काले काले बादल है। बढ़िया तो ये सारे खोलने पड़े क्योंकि घर में ना वो स्मेल सी होगी जो घर बंद करके होती है ना, सोफे सी की स्मेल सी आने लग गई। सो गाइस फाइनली पहुंच गए और टाइम हो रहा है 5 मतलब 3-4 घंटे लग गए ऑलमोस्ट।